Hello students, good morning. Welcome to class 3rd EVS. Today we do stage 2nd defines. The first define is of flight feathers. The long, sturdy and flat. Long, sturdy and flat wings are called flight feathers. ये feathers बर्ड्स के विंग्स में और टेल्स में होते हैं, जो बड़े बड़े पंख होते हैं ना उसके अंदर और उसकी पूंछ में. द लॉन्ग बड़े लंबे लंबे होते हैं, स्टर्डी थोड़ी सी टाइट होते हैं एंड फ्लैट विंग्स आर कॉल्ड फ्लाइट फीदर्स और ये उनको उड़ने में हेल्प करते हैं. नेक्स्ट डाउन फीदर्स. सॉफ्ट शॉर्ट एंड फ्लफी एंड कीप बॉडी वार्म आर कॉल्ड डाउन फीदर्स. ये बिल्कुल छोटे छोटे सॉफ्ट और फ्लफ़ी टाइप के विंग्स होते हैं, फीदर्स होते हैं और ये बर्ड्स की बॉडी को वार्म करने में हेल्प करते हैं. इनको हम डाउन फीदर कहते हैं. सॉफ्ट शॉर्ट एंड फ्लफ़ी कीप बॉडी वार्म आर कॉल्ड डाउन फीदर्स. नेक्स्ट बॉडी फीदर्स. बॉडी फीदर कौन से होंगे? जो इनकी पूरी बॉडी को कवर करके रखते हैं, बर्ड्स की पूरी बॉडी को कवर करके रखते हैं और उसको शेप भी देते हैं. दे कवर होल बॉडी ऑफ ए बर्ड एंड गिव शेप टू बर्ड्स बॉडी इज कॉल्ड बॉडी फीदर. ठीक है. दे कवर होल बॉडी ऑफ ए बर्ड एंड गिव शेप टू बर्ड्स बॉडी इज कॉल्ड बॉडी फीदर. नेक्स्ट flightless birds. Birds do not fly are called flightless birds. कुछ बर्ड्स ऐसी होती है जो उड़ ही नहीं पाती. मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल में ऑस्ट्रिच है, ऑस्ट्रिच, पेंगुइन, कीवी, ऐसी कुछ बर्ड्स हैं जो फ्लाई नहीं कर पाती हैं, उनको हम फ्लाइटलेस बर्ड कहते हैं. वाटर बर्ड्स. बर्ड्स लिव इन वाटर आर कॉल्ड वाटर बर्ड्स. कुछ बर्ड्स पानी में ही रहती हैं, उनको हम वाटर बर्ड्स कहते हैं. सो दीज आर 5 डिफाइंस एंड यू मे लर्न दिस एंड देन डू इन योर EVS notebook. Thank you.